घर से निकलते हुए मेरे पैर में गोबर लग गया। मजेदार चीज दिखाती हूँ एक आपको। बारी पानी और हम लोग पानी और ये रहा बारी का घर और हम पानी की तलाश में आए हैं अपने पैर को धुलवाने। पेट्रोल भराने हैं, हम लोग पेट्रोल भराएंगे, उसके बाद हम लोग हाकुयम के लिए निकलेंगे। बाय बाय, हम तो बोल रहे हैं चलिए चलो ना। तो इंसान हमारे में मैनेज हो गए। हम लोग टाटा हो गए कॉलेज। ये रहा सभी लोग अच्छे बच्चे की तरह बोले जा रहे हैं। अरे बाप रे, रोड इतना खराब है, इसलिए आप लोग जब भी जाए झींकपानी तो साथ में मास्क, हेलमेट साथ लेके जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं मिनट मिनट पे धुल्ली जा मुंह पे आपको पाउडर लगाते हुए जाएगा और साथ ही काफी भीड़ और पूरा कतार में लगी हुई ट्रक। फाइनली हम चौक पे पहुंचने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ट्रैफिक ही ट्रैफिक, इसलिए अब जब भी हाकुयम जाने का विचार करें अपने साथ हेलमेट और मास्क जरूर लेके चले, क्योंकि काफ़ी धूल है। यहाँ तक कि मेरे फ़ोन की स्क्रीन में भी धूल जमा हो गया है। आप देख सकते हैं हमारे दो शादी येलो पीके स्टाइल में जाते हुए। वो देखिए दो रोड है, उधर जाता है झींकपानी और अब हम लोग इधर से जाएंगे हाकुयम। फाइनली ये रोड में आके दिल्ली से छुटकारा प्लस राहत। ये वही रोड है जहाँ से हम लोग दामादिरी जाते हैं, सेम रूट पड़ता है। ये देखिए सागवान की खेती की गई है और ये आपको पड़ेगा दामादिरी पहुंचने से पहले। इधर से भी घुस सकते हैं, लेकिन यहाँ पर घर बन गया। झाड़ी में घुसा के देखें।
हमने ट्राई किया झाड़ियों में घुसा के। ओ और ये टकरा गया टाओ। फिलहाल जिक पानी पे घुस चुके हैं, देख सकते हैं आप। पूरा जिक है इंडस्ट्रियल एरिया। हाँ, देख सकते हैं जिक पानी के स्कूल के बच्चे। सीमेंट फैक्ट्री के साइड से गुजरते हुए हवा पे चलो चलो चलो। क्या करते हैं ना? अतागम। क्या? अतागम। अतागम? अभी खेत में आता नहीं। सबका नहीं, उसी का अतागम होता है। उसी का अतागम। इस यंत्र को हम कहेंगे अतागम। झरना या नहीं कौन पहुंचने वाले बहुत ज़्यादा ही करीब। फाइनली पहुंच रहे हैं और अब देख सकते हैं मेरे पीछे झाड़ी ही झाड़ी, बोले तो जंगल। आपको आगे का व्यू हम दिखाते हैं कैसा दिखेगा। पीछे से तो फिलहाल ऐसे दिख रहे हैं हमारे गाड़ी काफी हिल रहा है दादा। जब कुछ पर्व या हाट लगता है महाकाल में, और हम लोग चलेंगे उसके बाद आगे। देख सकते हैं ये मंदिर पहुंच गया है हकुयम का। पहले ही संदेश दे दिया गया है तो कृपया गंदगी ना फैलाएं। जहाँ शिवरात्रि के टाइम लोग आते हैं, सावन के टाइम काफी भीड़ होती है। हम लोग मंदिर अभी फिलहाल नहीं घुसेंगे, आपको मैं बाहर से दिखा देती हूँ। बिना अनुमति से दुकान ना लगाए। फाइनली हम लोग पहुँच गए।
दे रहा बारिश, पसीना से लथपथ। वो लोग शूट कर रहे हैं और बहुत बुरी तरह से हटा दिया गया है, हटो तुम वहाँ से बोला गया, इसलिए हम इस चट्टान में अकेले बैठे हैं। यहाँ आपको शायद आवाज मेरी धीरे सुनाई दे, यहाँ केवल आप पानी की आवाज सुन सकते हैं, क्योंकि यहाँ आप चारों ओर पानी ही पानी बह रहा है, इधर चार उधर चार। और ये लोग बीजी और मैं पागल की तरह अकेले बतिया रही हूँ। अरे हमारे कितना बड़ा सावन है। आगे है घाट, देखिए आपको झरने की आवाज सुनाई दे रही है। ये देखिए, काफी खूबसूरत।
ये हम लोग वापस आने के रास्ते पे बीच में पानी पीते हुए ये पानी का जूस बारी और यहाँ के लोगों द्वारा इसे बारी गिफ्ट दिया गया है बारू फल का, इसलिए बहुत खुश है, इसलिए बत्ती सी दिखा रही है। ओ देखिए ये दिल वाला पेड़, ऐसा लग रहा है मुझे, आपको कैसा लग रहा है?